तो दोस्तों ये देखिए बग़ैर कोए के बग़ैर मिल्क पाउडर के और बग़ैर किसी महंगी चीज़ के सिरप जो बासमती टोटा से सस्ते वाला और डेढ़ किलो दूध से दस या बारह लोगों के लिए हम ये खीर बनाएंगे स्पेशल दावतों वाली खीर है इस किस्म की खीर मेरा दावा है आपने पहले बिल्कुल नहीं खाया होगा तो आज हम इसमें गुड़ का इस्तेमाल करेंगे कुछ आधा हम इसमें गोल डालेंगे और आधी हम इसमें छीनी डालेंगे तो ये देखिए दोस्तों बिल्कुल रबी टैप टेक्सचर मज़ेदार माउथ वाटर किस्म का यकीन करें बनाइए बहुत ही आसान है तो इन आप याद रखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं बिसम बासमती टोटा राइस हमने 150 ग्राम लिए अच्छी तरीके से वाश करने के बाद इसे हमने कम से कम दो घंटों के लिए सोख के रखना है भिगो के रखना है दूसरी जानब हमने सौ ग्राम गुड़ लिया इस तरह बारीक बारीक हमने इसको पीस लिया है और इसको भी एक कप पानी में दो घंटों के लिए हम भिगो के रखेंगे अगर गुलाल नहीं होता तो थोड़ा सा इसको गर्म कर ले चूल्हे के ऊपर रख ले दो मिनट तक पानी गर्म हो जाए तो ऑटोमेटिकली ख़ुद ब खुद ये इसमें मेल्ट हो जाएगा हल हो जाएगा तो दोस्तों दो घंटे बाद ये आपको नज़र आ रहा है कि ये जो चावल है थोड़े से मोटे हो गए तो अभी ये वाला पानी हमने इसे गिरा देना है और इसको हम बॉयल करेंगे दूसरी जानबा आपको ये नज़र आ रहा है कि इसका हमने थोड़ा सा चूल्हे के ऊपर रखा था तो ये अच्छी तरह से गुड़ इसमें मेल्ट हो गया था एक कप पानी में अब हम इसे अच्छी तरीके से बॉयल करेंगे तो इसमें हम दो गिलास पानी डालेंगे तकरीबन 600 सौ पानी और इसको हम मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको हम बॉईल करेंगे पकाएंगे अच्छे तरीके से ताकि ये चावल अच्छे से पक जाए नरम हो जाए तो तकरीबन 10 से 12 मिनट टोटल लगेंगे तो फुल फ्लेम पे हमने इसे बॉयल नहीं करना वरना ये पानी सूख जाएगा ड्राई हो जाएगा और चावल हमारे सख्त सख्त कच्चे कच्चे रह जाएंगे तो इसको हमने लो टू मीडियम जब भी आप कीर बनाते तो कोशिश करें कि लो टू मीडियम फ्लेम पे आप कीर बनाया करें क्योंकि जब भी आप कीर बनाते हैं लो टू मीडियम फ्लेम यानी ऐसा आंच पे तो ये अच्छा सा बनता है अच्छा ये चावल हमारे बॉयल हो गए अच्छी तरीके से इसको आप तीन हिस्सों में डिवाइड करेंगे तीन हिस्सों में तकसीम करेंगे दो हिस्सों को हम ग्रैंड करेंगे और एक हिस्से को हम शामिल करेंगे मिल्क में यानी दूध में शामिल करेंगे तो तीन हिस्सों में से एक हिस्सा जो है ना ये हमने यहाँ पे दूध में शामिल कर लिया है तो ये टोटल डेढ़ लीटर दूध है वन पॉइंट लीटर मिल्क है टोटल आप टेट्रा पैक मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे मैंने खुला ख़ालिश दूध का इस्तेमाल किया अच्छा जो दो हिस्से वो हमने इसमें जूसर के जग में डाल दिया और जो गुड़ का शीरा हमने बनाया था एक कप पानी में सौ ग्राम गुड़ वो अच्छे तरीके से हम इसमें चाद के ये डाल दिया है ताकि कोई गन ना रहे अच्छा इसके साथ ड्राई ब्रेड रस्क पापे जिसे कहते ये पीके वाले के मार्केट में इजीली मिल जाता है ये पचास रुपये का पैकेट तकरीबन नौ दस दाने इसमें होते हैं पचास रुपये के पैकेट में दस दाने तो इसके साथ दाने हमने इसमें शामिल कर लिए जिसका सत्तर ग्राम वजन इसका है तो इसको हम ग्रैंड करेंगे अच्छे तरीके से तो दोस्तों ये यह यहाँ पे ग्रेंड हो गया अच्छे तरीके से बिल्कुल एकदम स्मूथ किस्म का ये हमने इसको ग्रैंड कर लिया है तो अब हम इसको पकाने की तरफ़ चलते हैं कीर को तो चूल्हा हमने ऑन कर लिया है मीडियम टू लो फ्लेम लो टू मीडियम फ्लेम हल्की से दरमिया आँच के दरम्यान और चम्मच को कंटिन्यू हमने इसको चलाना है तो चम्मच को हमने छोड़ना बिल्कुल नहीं है तो दोस्तों बिल्कुल हल्की से दरमिनी आंच के दरमिया आपने खीर बनाना है तो किर हमारा माशाल्लाह ज़बरदस्त आएगा फुल फ्लेम पे आप खेर कभी भी मत बनाइए वरना ये लग जाएगा और कच्चा कच्चा रहेगा तो ये तकरीबा यहाँ पे इसको हमारे जो हमने एक ही रखी है इसको तकरीबन 25 मिनट इसको पूरे होने वाले पच्चीस मिनट तो ये देखिए ये कुछ और भी क्रश हो गए चम्मच की मदद से हमने क्रश कर ले तो 25 मिनट बाद हमने जो ये स्मूथ टेक्सचर जो जूसर में ये बनाए पापे रस्क और जो कुछ बॉयलेट चावल थे और गुड़ का शीरा तो ये यहाँ पर हम इसमें शामिल कर लेंगे तो इसको अच्छे तरीके से चम्मच की मदद से मिक्स कर लेंगे अच्छा यहाँ पे हम थोड़ा सा तीन चार टेबल स्पून थोड़ा सा पानी इसमें शामिल कर लेंगे ताकि ये इसके साथ हल हो जाए ये आपको नज़र आ रहा है तो इसको हमने ज़ाया नहीं करना तो ये भी हम इसमें डाल देंगे तकरीबन एक गुँट पानी हमने यहाँ पर डाला था तीन चार टेबल स्पून के बराबर तो यहाँ पे दोस्तों मज़ीद तकरीबन पंद्रह मिनट हमने इसको तो, तो, मज़ीद पकाना है हल्की से दरमिया आँच के दरमियान और इसके साथ ही हम यहाँ पे चीनी हमने 100 ग्राम चीनी डाल लिए अगर आप थोड़ा सा मीठा कम खाते तो आप 80 ग्राम चीनी डाल सकते और इसके साथ ये इलायची पाउडर है तकरीबन एक या दो पिंच तकरीबन चार अदद इलायची को पीस के आपने इसका पाउडर इसमें शामिल कर लेना या इलायची कूट सकते हैं अगर पाउडर ना हो यहाँ पर के गुलाब रोज़ वाटर एक टेबल स्पून अगर हो तो ठीक है इसका टेस्ट अच्छा होता है अगर ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते ऑप्शनल है रोज़ वाटर तो मज़ीद यहाँ पे अब हम चम्मच को मुसलसल कंटिन्यू इसको चलाते रहेंगे तो इंशाल्लाह ऐसी ज़बरदस्त यकी होगी कि पूरी उम्र आप इंशाल्लाह इसका जो टेस्ट है याद रखेंगे बिल्कुल इतना मज़ेदार कोई के बगैर मिल्क पाउडर खुश दूध के बग़ैर बिल्कुल आसान रेसिपी टोटल इस पर चार सौ रुपये आता है और तकरीबन दस से बारह लोगों के लिए ये की दावत में बनाइए है शह सारे दाद देंगे तो दोस्तों यहाँ पे तकरीबन इसको चालीस मिनट हो गए तो चालीस मिनट बाद हम यहाँ पे चूल्हे को हम ऑफ कर लेंगे बंद कर लेंगे और चम्मच को हमने मुसलसल चलाना था चम्मच को छोड़ना आपने बिल्कुल नहीं है तो माशाला कीर हमारा रेडी हो गया यहाँ पे हम इसको बर्तन में डालेंगे आपके पास जो भी बर्तन हो या शीशे वाला हो या स्टील वाला हो या इस तरह मिट्टी वाला बर्तन हो आपने इसमें डाल लेना है और बर्तन में डालने के बाद आपने इसे बाहर तकरीबन 30 मिनट रख लेना है ताकि ये थोड़ा सा नॉर्मल टम्परेचर पर आ जाए और ऊपर से आप कोई पिस्ते बादाम तीन चार अदद पिस्ते बादाम छड़क दे और फ्रिज में रख सकते दो से तीन घंटे तो दोस्तों यहाँ पे इसको तकरीबन कोई दो घंटे से थोड़ा सा ज़्यादा ढाई घंटों के करीब यहाँ पे इसको टाइम हुआ था हमने सिर्फ तीन अदद बादाम लिया और तीन अदद हमने पिस्ता लिया बारीक बारीक इस तरह हमने कूट लिया और ये इसके ऊपर हमने छड़क लिए और माशाल्लाह ये फ़ाइनल लुक देखिए इसका टेस्ट देखिए यक़ीन करें आप इसमें को जाएंगे इतना ज़बरदस्त लाजवाब इसका टेस्ट है इतना मज़ेदार ये देखिए दोस्तों जो कटुए में मिट्टी वाले के बनाया था तो वो पहले से ही बच्चों ने कह लिया तो ये गाढ़ापन देखिए और बहुत ही मज़ेदार है